टैबलेट पेन डी। ये टैबलेट एसिडिटी में यूज़ होती है। इसके अंदर पेंटोप्राजोल डोमपेराडोन कंटेंट होता है। इसकी पैकेजिंग 15 गोलियों की आती है। इसका कलर टैबलेट केटरॉल DT। ये गोली दांतों के दर्द के लिए यूज़ होती है। इसकी पैकेजिंग 15 गोलियों की आती है। इसका कलर सिल्वर कलर में होता है। इसकी MRP 133 रुपीज़ है। बेस्ट मेडिसिन फॉर द टीथ पेन। हेलो दोस्तों, मैं लेके आया हूँ आज आपके लिए मोन्टीना एल सिरप। इसके अंदर जो साल्ट आता है वो आता है मोन्टोलिक का सोडियम लिवोसिट्राजिन सिरप आती है। ये आती है बच्चों के लिए 5 साल तक के लिए। इसके जो